सर्दी और खांसी से परेशान हैं, बार बार दवाई खाने से भी आराम नहीं मिल रहा। आज मैं आपको बतलाने वाला हूँ सबसे असरदार होम्योपैथिक इलाज, जिससे आपको बिना साइड इफेक्ट के तुरंत राहत मिलेगी। प्रारंभिक अवस्था में एकोनाइट ठाटी का प्रयोग करें। उसके बाद बहती नाक के लिए नक्स ठाटी का प्रयोग करें। फिर बुखार के साथ खांसी और जुकाम के लिए बेलाडोना ठाटी का प्रयोग करें। इन सभी दवाओं को दिन में 3 बार 4 बूंद करके लें। अगर आपको यह जानकारी पसंद आई है तो वीडियो को लाइक करें और अपने दोस्तों के साथ शेयर करें। ऐसे और भी हेल्थ टिप्स के लिए चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।